येदियुरप्पा पे भी बात होनी चाहिए, फिर हेमंत बिस्वा शर्मा पर भी बात होनी चाहिए, शुभेंदु अधिकारी पे भी, सब पर बात होनी चाहिए, सब पर बात होनी चाहिए। ये एक नया पैटर्न है कि जब तक हेमंता बिस्वा शर्मा कांग्रेस में है तो भ्रष्टाचारी हैं, बहुत सारे अलग अलग एंगल है। जब तक ममता बनर्जी के साथ शुभेंदु अधिकारी हैं तब तक वो अलग हैं। जैसे बीजेपी में आ जाते हैं वो सब, क्योंकि बीजेपी के पास एक शानदार वॉशिंग मशीन है और उस वॉशिंग मशीन में पानी जो आता है वो गंगा का है। तो जो गाना है ना, राम साफ तेरी, नहीं होना, पाक हो जाना है। राम तेरी गंगा मैली हो गई, तो गंगा वो वाली मैली नहीं हुई जो वॉशिंग मशीन में आ रही है और धो रही है सबको, वो राम तेरी। राम का नाम इसलिए शामिल है क्योंकि राम मंदिर के नाम पर बीजेपी ने हमेशा राजनीति की है। तो बीजेपी के वॉशिंग मशीन में हर आदमी धुल जाता है